Aquí, yeah! yeah. छोटादेपुर जिला युवा अग्निवीर भर्ती में पसंदगी लेकिन परत फरया था अग्निवीर तालीम मेड़ी पच्चीस जिला जिला युवा परत आता आदिवासी रीति रिवाज मुजब भव्य स्वागत कर मा भारत माता जय घोष वातावरण गूंजी उठ्यूत वा जय हिंद सो मेरा नाम चंदन सिंह है मैं वडोदरा से हूँ और वडोदरा में एक बहुत छोटी सी युव कहे तो छोटी सी पर बहुत प्यारी सी और उम्मीद है कि बहुत बड़ा कर सकते हैं अगर आप लोगों का स्नेह और प्रेम बनता रहा तो ये शायद छोटा नाम बहुत बड़ा होगा जिसका नाम है बलिदान फिजिकल एकेडमी वड़ोदरा सो so, दर ईयर जितने भी साल हैं हर साल अग्निवीर में बहुत बच्चे बढ़ चढ़ के मैंने दिए हैं मैंने नहीं दिए हैं इन बच्चों की मेहनत है बस उस मेहनत को सराहा है मैंने और उस मेहनत को आकार दिया है दिशा दिया है इसके थ्रू ये देश की सेवा के लिए लगे हैं क्योंकि मैं एक फौजी हूँ सो फौजी बनाना मकसद नहीं हक है हमारा क्योंकि ये देश तभी सुरक्षित होगा जब फौजी दिन दिन बढ़ते जाएंगे और जो देश की सेवा में लगते जाएंगे आज तुम्हारा छोटा उदयपुर में क्या, क्या था? ये बच्चे मेरे छोटा उदयपुर में 113 बच्चे मेरे फिजिकल पास हुए थे पिछले साल जिसमें से 48 बच्चे अग्निवीर के अंदर लगे हैं जिसमें इन्फेंट्री के अंदर भी है आर्टलरी के अंदर भी है और सिग्नल के अंदर भी है ईएमई के अंदर है और सप्लाई के अंदर भी है So, उन बच्चों ने ट्रेनिंग कंप्लीट करके भारतीय सेना का अग्निवीर का ट्रेनिंग करके, अपने वतन को लौटे माँ बाप के पास लौटे तो परिवार ने मुझे किया कि आपने हमारे बच्चों को तैयार किया तो हम आपका आदर और सम्मान करना चाहते हैं इसके लिए मैं आज यहाँ पर उपस्थित हुआ हूँ मेरा नाम चंदन सिंह है मैं आमी से हूँ आप सबने नमस्कार आज रोज આર્મી અગ્નિવિરમાં પાસ થયેલા યુવાનો દ્વારા એક આભાર વિધિનો કાર્યક્રમ જેવો રાખવામાં આવેલો છે હવે આ જે આપણા છોટાઉદેપુર જિલ્લામાંથી જિલ્લા રોજગાર કચેરી ખાતે દર વર્ષે યોજાતી આર્મી નિવાસી તાલીમમાં એ લોકોએ ભાગ લીધો હતો જેમાં એ લોકોએ ફોર્મ ભર્યા હતા ત્યારબાદ એના ફિઝિકલ પછી એ લોકોના સિલેક્શન કરીને બરોડા એસઆરપી ગ્રુપ નાઇન ખાતે એ લોકોને તાલીમનું સ્તર નક્કી કરવામાં આવેલું હતું જેમાં આપણા ઉદેપુર જિલ્લાના યુવાનો પાસ થયેલા છે અને હાલમાં દેશની સેવામાં જોડાયા છે અને વધુમાં કે આજે એમના દ્વારા એક સન્માન કાર્યક્રમ રાખવામાં આવેલો હતો કે જે સરકારશ્રી દ્વારા અમને આ લાભ મળ્યો છે તો તેમને અમે એક આભાર માનીએ